हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम लोगों ने नाश्ते में आलू के पराठे, चटनी और चाय खाया। लंच में था रोटी, सब्ज़ी, दाल, लौकी की भी सब्ज़ी थी और सैलेड था और जो भी पिकल्स वगैरह और एक सीजनल फ्रूट जो भी था। और फिर उसके बाद आता है इवनिंग स्नैक्स। इवनिंग स्नैक्स में हमने समोसे, चाय और चटनी खाए। और फिर उसके बाद डिनर में रोटी, सब्ज़ी, स्वीट, 2 तरह की सब्ज़ी थी। बेसिकली राजमा की थी और बोड़ो की। थैंक यू फॉर वॉचिंग।